अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आदाब तस्लीम। एक देसी इलाज सुन लीजिए खांसी का। छोटी मोटी खांसी नहीं, भयंकर खांसी, जानलेवा खांसी, जिसमें आदमी खांसते खांसते अधमरा सा हो जाता है। उसका सीना इतना दर्द करता है, इतना भारी हो जाता है कि ऐसे लगेगा कि सीना उसका फट जाएगा। वो इस तरह से महसूस करता है। तो इस तरह की दिक्कत को दूर करने के लिए शुद्ध चंदन का तेल, शुद्ध चंदन का तेल बतासे में या चीनी में 2-4 बूंद की मात्रा मिलाकर इस्तेमाल करें, तुरंत खांसी में फ़ायदा होगा। और एक दवा आती है होम्योपैथिक की, ओलियम सैंतली। ये दवा भी काफ़ी मुफीद है खांसी के लिए।